Assalamu alaikum, my dear students. I hope you all are well. So today, inshallah, I am going to discuss certain numericals which are based on drift velocity. So you might remember in the previous lecture, I told you that this drift velocity has got an important relationship with the mole concept. इस drift velocity की बहुत important relationship है मोल कॉन्सेप्ट के साथ. सो व्हाइल डिस्कसिंग द न्यूमेरिकल्स ऑफ ड्रिफ्ट वेलोसिटी, अ स्टूडेंट मस्ट बी साउंड इन मोल कॉन्सेप्ट. सो ही मस्ट हैव गुड कॉन्सेप्ट्स, ही मस्ट हैव साउंड कॉन्सेप्ट्स एज फार एज द मोल कॉन्सेप्ट इज कंसर्न. सो मैं अगर किसी को मोल कॉन्सेप्ट में भी प्रॉब्लम है तो वो थोड़ा सा उसको रिकॉल करे, रिवाइज करे, सो दैट ही वुड बी एबल टू सॉल्व द न्यूमेरिकल्स विच आर बेस्ड ऑन द ड्रिफ्ट वेलोसिटी. सो बेटा, आज मैं पहली न्यूमेरिकल ड्रिफ्ट वेलोसिटी पे दिखाना चाहता हूँ. इट इज सो मच इम्पॉर्टेंट एज फार एज द बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू इज कंसर्न एंड एज फार एज the JEE and other competitive exams are concerned. हर एक examination में हद से ज्यादा important numerical है, ठीक है बेटा. So while discussing it, I told you that be sound in mole concept. So let us discuss this numerical. The question is like this: a copper wire of 2 mm square. So हमने copper wire ली है whose cross sectional area is 2 mm square. So you must know, usually we take all the units in SI system. So हम यहां पर एरिया जो दिया है, it is 2 mm square. Okay, you have the conductor. Usually the conductor is cylindrical in shape. It is connected to the battery. Now the current will begin to flow. And this conductor has got the cross sectional area of 2 mm square. It means 2 into 10 raised to the power minus, yes, 3 meter का होल स्क्वायर. ऐसे लिखना है ना बेटा. सो हाउ मच इज दैट? दैट इज 4 × 10⁻⁶ मीटर स्क्वायर. सो दिस इज द एरिया और क्रॉस सेक्शनल एरिया ऑफ दिस कंडक्टर एंड देन इट कैरीज अ करंट ऑफ 2 एम्पियर. सो यू मस्ट नो, करंट विल फ्लो व्हेन यू आर कनेक्टिंग इट टू अ बैटरी व्हेन अ पोटेंशियल डिफरेंस इज अप्लाइड अक्रॉस इट. सो हाउ मच करंट इज फ्लोइंग अक्रॉस इट? द करंट एज इट इज गिवन, इट इज 2 एम्पियर. ओके, देन फाइंड द मैग्नीट्यूड ऑफ ड्रिफ्ट वेलोसिटी फॉर द इलेक्ट्रॉन्स इन द वायर. सो यू मस्ट नो, बहुत बार मैंने समझाया है कि कंडक्टर्स में जो मेजॉरिटी कैरियर्स या चार्ज कैरियर्स होते हैं, दे आर फ्री इलेक्ट्रॉन्स. सो चार्ज कैरियर्स अगर फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो यहां पर ये जो क्वेश्चन में दिया है, यहां पर क्या हमें निकालना है? ड्रिफ्ट वेलोसिटी. सो वी आर सपोज टू डिटरमिन द ड्रिफ्ट वेलोसिटी. यू नो, ड्रिफ्ट वेलोसिटी तभी होगी या करंट तब होती है जब ड्रिफ्ट वेलोसिटी है. सो ड्रिफ्ट वेलोसिटी वी आर गोइंग टू डिटरमिन एंड furthermore it is given that assume one copper atom contributes one free electron. beta iska matlab kya hua? shayad aapko yaad hoga, while delivering the very first topic of the current electricity, I told you ki agar aap copper atom ki baat karoge, yahan pe main beta bataunga aapko copper atom ki jo configuration hai, it is like this argon noble gas configuration, 3d10 4s1. It contains, each copper atom contains 29 atoms, but ye 29 electrons. Now the question is, kya ye 29 ke 29 electrons act karte hain as charge carriers? The answer is no. बल्कि ये जो अर्गॉन में 18 इलेक्ट्रॉन है वो तो स्टेबल है. दे आर नॉट फ्री, दे आर बाउंड. एंड एज फार एज दीज 10 इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट इन द डी ऑर्बिटल, दे आर ऑल्सो स्टेबल, बिकॉज यू नो डी ऑर्बिटल जब फुल्ली फिल्ड होगा इट इज स्टेबल. सो ये भी स्टेबल है. अब बेटा क्या बच गया? 4s1. तो वही जो इलेक्ट्रॉन है, दैट एक्ट इज एज द वैलेंस इलेक्ट्रॉन, दैट एक्ट इज एज द फ्री इलेक्ट्रॉन. सो इन केस ऑफ कॉपर एटम वी हैव ओनली फ्री इलेक्ट्रॉन,
No doubt we have 29 electrons present in it, but we have only one free electron. तो बेटा यहां पर statement सही है that one copper atom contributes one free electron. तो अगर इस metal में, इस conductor में 10,000 copper atoms हैं, तो obviously 10,000 free electrons present होगे, because each copper atom contributes one free electron. And furthermore, it is given that mass of copper atom, यानी कि atomic mass, ठीक है, atomic mass दिया है 63 grams, okay, is that clear? And if you want to convert it into kgs, you can convert 63 into 10 raised to the power minus 3 kgs. कोई भी मसला नहीं. Now, and it is also given that the density of the copper, rho, it is 8,900 kg per meter cube. So, density bhi di hai, unit volume mein, jo copper ka mass hai, that is 8,900 kgs. Is that clear? Now, बेटा हमें क्या निकालना है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी. इज देयर एनी रिलेशनशिप बिटवीन करंट एंड ड्रिफ्ट वेलोसिटी? पिछले टाइम मैंने आपको रिलेशनशिप एक बताई थी, दैट इज आई इज इक्वल टू वेन वी डी ए एन ई. तो बेटा ड्रिफ्ट वेलोसिटी किसके बराबर आएगी? इट विल बी इक्वल टू आई डिवाइडेड बाय ए N E. Now, current, it is given 2 ampere. Cross-sectional area, it is also given. Electronic charge, you know from the basic concepts of electrostatics, that is 1.6 into 10 raised to the power minus 19 coulomb. But what actually is to be determined, that is N. What N is, you might remember, ye N jo hota hai, beta ye number density hoti hai. Unit volume mein, कितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं? नॉट ऑल द इलेक्ट्रॉन्स. यूनिट वॉल्यूम में एक 1 मीटर क्यूब ऑफ कंडक्टर में कितने इलेक्ट्रॉन्स, नहीं कितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं, दैट इज दिस एन. दिस एन रिप्रेजेंट्स नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट पर यूनिट वॉल्यूम. ना मसला है बेटा, ये एन कैसे आप निकालोगे? क्वेश्चन है, ये एन कैसे निकालोगे? तो पहले हम बेटा क्या करेंगे, हम पहले अगर हमने नंबर ऑफ कॉपर एटम्स निकाले पर यूनिट वॉल्यूम, क्या निकाले, नंबर ऑफ कॉपर एटम्स पर यूनिट वॉल्यूम, दैट मींस ऑब्वियसली वी हैव एज इफ वी हैव डिटरमिन्ड नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स पर यूनिट वॉल्यूम. क्यों? क्योंकि एक कॉपर एटम कितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स दे रहा है, एक. तो अगर हम यूनिट वॉल्यूम में ये देखें कि कितने कॉपर एटम्स प्रेजेंट हैं, तो हमें बेटा नहीं पता चलेगा कि यूनिट वॉल्यूम में कितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं. तो लेट अस डू इट. तो कितने कॉपर एटम्स हैं, तो बेटा हम उसके लिए पहले नंबर ऑफ मोल्स निकालेंगे. क्या निकालेंगे बेटा, नंबर ऑफ मोल्स. एक मोल, यू नो, वन मोल कंटेन्स एवोगाड्रोस नंबर ऑफ एटम्स. सो लेट अस फाइंड how many moles are present in this copper in its unit volume. So number of moles per unit volume beta nikalenge. Okay, to kaise nikaloge number of moles per unit volume? You know from the basics of mole concept, number of moles means given mass by atomic mass, given weight by atomic weight or atomic mass. Theek hai beta? और वॉल्यूम यहां ऑलरेडी दिया है. ओके, नाउ टेल मी दिस वेट डिवाइडेड बाय वॉल्यूम, कितना गिवन वेट है डिवाइडेड बाय वॉल्यूम. बेटा इसको नहीं डेंसिटी लिख सकते हैं, वेट ऑफ द कॉपर एटम प्रेजेंट इन अ यूनिट वॉल्यूम, मास ऑफ द कॉपर एटम प्रेजेंट इन अ यूनिट वॉल्यूम, दैट इज नोन एज डेंसिटी. तो वो डेंसिटी बेटा दी है ना, 8,900. सो शैल आई राइट it weighed by volume, shall I replace it by rho? So shall I write it as rho divided by atomic mass? I will not put the values here, I will make an expression for it first. So batao kitne moles unit volume mein beta present hai.
So how many moles are present in unit volume? That will be given by for dividing the density with the atomic mass. Now tell me, agar unit volume mein itne moles present hain, to batao is unit volume mein kitne atoms present hoge. So what you will do, you will multiply it by Avogadro's number. To beta kya karoge aap, aap yahan par. So you will do one thing, you will find out therefore number of copper atoms per unit volume. बेटा किसके बराबर होगा, अगर यूनिट वॉल्यूम में इतने मोल्स प्रेजेंट हैं तो यूनिट वॉल्यूम में कितने एटम्स प्रेजेंट होंगे. यू विल मल्टीप्लाई, यू विल राइट रो डिवाइडेड बाय एटॉमिक मास मल्टीप्लाई बाय एवोगाड्रोस नंबर. सो जनरल फॉर्मूला में ये नंबर ऑफ कॉपर एटम्स निकले पर यूनिट वॉल्यूम, तो बताओ नंबर डेंसिटी, नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स भी कितने हो गए पर यूनिट वॉल्यूम, सेम. सो क्या निकला जनरल एक्सप्रेशन फॉर फाइंडिंग द नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स, रो डिवाइडेड बाय एटॉमिक मास मल्टीप्लाई बाय एवोगाड्रोस नंबर. सो जब भी आपको फ्री इलेक्ट्रॉन्स निकालने हो पर यूनिट वॉल्यूम, तो बेटा आप क्या करोगे, जो डेंसिटी उस मेटल की दी होगी उसको मल्टीप्लाई करोगे एवोगाड्रोस नंबर, डिवाइड करोगे एटॉमिक मास. सो अगर फॉर्मूला भी याद रखोगे तो ज्यादा कन्वीनियंस है. सो दिस एन इज द नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट पर यूनिट वॉल्यूम. लेकिन एक चीज का ख्याल रखना है, तो एक जनरल एक्सप्रेशन के लिए आप यहां पर एक मल्टीप्लाइंग फैक्टर रखोगे, वो होगा कंट्रीब्यूशन. जैसे कोई मेटल अगर दो एटम्स कंट्रीब्यूट कर रहा है, यू विल मल्टीप्लाई हियर बाय टू. अगर एक एटम तीन फ्री इलेक्ट्रॉन्स कंट्रीब्यूट कर रहा है, देन यू विल मल्टीप्लाई इट बाय थ्री. सो व्हाट इज द जनरल एक्सप्रेशन फॉर फाइंडिंग द नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स पर यूनिट वॉल्यूम, डेंसिटी ऑफ द मेटल मल्टीप्लाई बाय एवोगाड्रोस नंबर डिवाइडेड बाय एटॉमिक मास मल्टीप्लाई बाय कंट्रीब्यूशन फैक्टर. मल्टीप्लाई बाय विच फैक्टर, कंट्रीब्यूशन फैक्टर. तो क्या बनाऊंगा मैं जनरल फॉर्मूला, ऐसे लिख सकते हैं देयरफॉर नंबर डेंसिटी ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स की फॉर्मूला बेटा क्या बन गई, इट इज इक्वल टू नाउ दिस कंट्रीब्यूशन फैक्टर ओके मल्टीप्लाई बाय रो मल्टीप्लाई बाय एवोगाड्रोस नंबर होल डिवाइडेड बाय एटॉमिक मास. ठीक है बेटा, सो लेट अस पुट द वैल्यूज हियर. कंट्रीब्यूशन फैक्टर इज वन, रो इज 8900, एट एवोगाड्रोस नंबर इज 6.023 इंटू 10 रेज पावर 23 डिवाइडेड बाय एटॉमिक मास दैट इज 63 ग्राम. Convert it into kgs, it will be 63 into 10 raised to the power minus 3. Is that clear? Then, after solving this, pura solve karke, ye jo n aata hai, it is 8.5 into 10 raised to the power 28. Okay? To itne free electrons hame beta unit volume mein nikle. To beta yahan drift velocity kya aayegi? So the drift velocity will be equal to current is 2, cross sectional area is 4 into 10 raised power minus 6. Number density of free electrons 8.5 into 10 raised power 28, and E is the electronic charge that you know it is 1.6 into 10 raised power minus 19. So from this you can calculate the drift velocity. Thank you. So in the next lecture I will solve some more numericals, and inshallah I will send you some assignments based on this concept. Thank you.